કેન્દ્રશાસિતના ત્રણેય પ્રદેશોમાં આવતીકાલે એટલે કે તારીખ પાંચ નવેમ્બરના રોજ ગ્રામ પંચાયત જિલ્લા પંચાયત તથા નગરપાલિકામાં ચૂંટણીનું આયોજન થયું છે જેમાં દીવ ખાતે પણ જિલ્લા પંચાયતની ત્રણ સીટ માટે ચૂંટણી થવાની છે પાંચ નવેમ્બરના રોજ મતદાનની પ્રક્રિયા થવાની છે જેને લઈને છ નવેમ્બર સવારે નવ વાગ્યા સુધી દારૂના વેચાણ પર રોક લગાવવામાં આવી છે તે જ રીતે તારીખ આઠ નવેમ્બરના રોજ પણ મતગણતરી થશે તે દિવસે પણ દારૂ વેચાણ પ્રતિબંધ રાખવામાં આવ્યો છે फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए कुछ कुछ गाइडलाइंस uh, वगैरह रहती है कि मनी एंड मसल पावर के ऊपर रेस्ट्रिक्शन आए तो उसके अंदर बूट लेगिंग एंड बाकी अगर दारू को कंट्रोल करने की बात की जाए तो सेक्रेटेरिएट से ही नोटिफिकेशन इशू हुआ है ड्राई डे का सेकेंडली हमने सेक्टर ऑफिसर्स को हर दिन हमें रिपोर्ट करते हैं कि आज क्या क्या मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट या कोई मनी मसल पावर या किसी और प्रकार का इन्फ्लुएंस वगैरह हो रहा है उसकी वो निगरानी कंटिन्यूसली करते हैं उसकी डेली की रिपोर्ट आती है कुछ कुछ शरारती तत्व जो इलेक्शन के अंदर हमारे बाधा डाल सकते हैं उनको भी बाउंड ओवर किया गया है सिक्योरिटी फॉर गुड बिहेवियर ली गई है तो इन सभी तरीके से देखा जाए तो इलेक्टर्स कैंडिडेट पोलिंग टीम एंड इन जनरल पब्लिक के एक सुखद में जो कि हम बोलते हैं कि फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी है लोकल इलेक्शन जो कि लोगों से उनके जो मूलभूत जरूरतें होती हैं उनके लिए इससे जुड़ा रहता है उसको एक सुखद में एक्सपेरिमेंट बनाने के लिए हमने पुरजोर कोशिश की है और मैं दोबारा से प्रार्थना करता हूँ सभी वोटर्स मैक्सिमम नंबर में आए और अपने वोट का अधिकार का इस्तेमाल करें धन्यवाद